अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। भाई लोगों, अगर वॉशिंग मशीन स्पेयर पार्ट्स का आप काम शुरू करना चाहते हो ना, तो जो भाई लोगों के पास इन्वेस्टमेंट कम है तो वो स्पेयर पार्ट्स का काम तभी कर सकते हैं अगर वो एक कैटेगरी में उतरेंगे। वो सोचा है कि हम वॉशिंग मशीन का भी कर लेंगे, फ्रिज का भी कर लेंगे, एसी का भी कर लेंगे, तो नहीं कर पाएंगे। उन्हें एक ही लाइन चूज़ करनी पड़ेगी अगर शुरुआत करनी है। अगर आप वॉशिंग मशीन का शुरू कर रहे हो तो आप वॉशिंग मशीन का ही शुरू करें, और अगर आप फ्रिज का शुरू कर रहे हैं तो फ्रिज का ही शुरू करें। एक कैटेगरी से शुरुआत करें, उससे आपका नॉलेज भी बढ़ेगी और आप आगे चल के उस चीज़ को कंसिडर भी कर पाएंगे। तो काइंडली करें तो एक कैटेगरी से शुरू करें, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप कमेंट में पूछ सकते हैं सवाल, और मैं आपको अच्छे से अच्छी राय देने की कोशिश करूँगा।